अस्सलाम वालेकुम। नेक्स्ट व्लॉग के साथ मैं नाजिया। खुश रहें, आज़ाद रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें, मुझे दुआ में याद रखें। जी गाइस, आज 7वां रोज़ा है। तो जो पिछले हमारे रोज़े गुजरे हैं बड़े जो है ना गमगीन गुजरे हैं, तो अल्लाह पाक हमारे गम दूर करे, खुशियाँ दे। अल्लाह पाक मेरी भांजी को जो है ना जन्नत में आला मुकाम दे। तो आपने सब ने बड़ी दुआएं की, आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। तो अल्लाह को यही मंजूर था। तो ये घरेलू कहानी है, तो फिर जो है ना ज़्यादा बताने से तो मुझे अच्छा नहीं लगता। तो बहरहाल मैंने कहा कि आप कहेंगे कि व्लॉग जो है ना नहीं आ रहा नाजिया का, तो पता नहीं क्या बात है। तो ये हमारे घर में जो है ना शौक चल रहा था। तो आज हम बनाएंगे इंशाल्लाह बच्चों की जो है ना अफ्तारी है, ये बिरयानी बनाएंगे। और तो इधर ये काम कर रही हैं। सलाम लो। अस्सलाम वालेकुम गाइस, अब फिज़ा को बड़ा गुस्सा चढ़ता है, इसका हम क्या करें। इसके गुस्से का आपने बताना है। कोई जो है ना इसका अखलाक बहुत ख़राब है। कोई बाहर से आंटी आ जाए कि आपकी मामा किधर है, तो फिर जो है ना ये सही तरह से बोलती नहीं है। बड़ी आपियाँ भी डांटती हैं, मैं भी डांटती हूँ। तो लेकिन जो है ना ये बच्ची थोड़ी जी ना पता नहीं किमें दी है। इधर आवे, इधर आ। इन्नी देर पहले नच लै शो च खलोता है। गाइस आ गया जे बाहरों फिर फुर के कितने गया से मैं खेलन गली च नहीं मैं खेलदा। आपकी आप ही जान के घर गया था क्या लेना खेलने। रोज़ा कितना रोज़ा रखी? सारे जा रहे हैं माशाल्लाह। माशाल्लाह सारे जा रहे हैं। मरवा ने 2 छोड़े हैं ना। बाकी मरवा को मैंने आप छुड़ाए थे क्योंकि मेरी बच्ची जो है ना ठीक नहीं, बीमार रहती है। तो छोटी है, मैंने कहा चल पुत्र तू 2 जड़े ना नागे कर ले, कोई गल नहीं। तो बाकी अल्हम्दुलिल्लाह हम सब के रोज़े हैं, तो अल्लाह पाक कबूल करे। मेरे बच्चों की जैसे कि मैंने आपको बताया अफ्तारी आई है, तो हम जो है ना अफ्तारी आज बनाएंगे, बिरयानी के साथ रोज़ा खोलेंगे इंशाल्लाह। वली पढ़ना बाद चो है, पहले बना लो माल जल्दी। केड़ा कुछ लिखे मैं ड्राइंगा में ड्राइंगा में खंडे बनाओ, जल्दी करो जल्दी। गाइस ये माल बना रहे हैं, ये पैकिंग होती है, इसके हमें मिलते हैं 10 रुपये एक शापर जो है ना। बोलिए एक शापर से किन्ने ने 40 दहाओ 20 ओ ले। हाँ ये वाले, ये वाले 40 पीस है। 40 है। हाँ जी, खोल के दिखाऊं? दिखाओ। नहीं नहीं बस ठीक है, 40 पीस होते हैं एक में। तो ये जो है ना आप साथ बना में रहे कैंडी डालनी है, क्या डालना है? 1 रुपए के हैं। 40 ये पीस मरवा है। फिजा डालेगी, फिजा डाल। 1 रुपए के 40 पीस है। 1 रुपए टॉफियाँ किधर है? वो दुकान से लेने जानी है। अभी लानी है। हमारे बाल नज़र आ रहे हैं, आपके भी आ रहे हैं। बाल नज़र नहीं आने चाहिए बेटा, सही तरह हिजाब किया करो। तो अभी जो है ना टॉफियाँ डालेंगे। वली दहा एक टॉफी जड़ी विच पाई हुई है तो दहा। एक टॉफी अच्छा ऐ पे में बनी हुई है। जी गाइस ये देख लें हम नहीं उधर देनी 40 ऐसे। A few moments later. जी गाइस अब जो है ना हमने नमाज पढ़ ली है, मरवा पढ़ ली है। तो वही अभी पढ़ेगा नमाज क्योंकि बाहर में चला गया सौदा लेने। तो हमने मेथी भी सुखाने के लिए रखी हुई है। तो मैं फोतगी पे जो मेरी भांजी फोत हो गई, मैं उधर आ जा रही थी, काफ़ी दिन हो गए। तो आज मैंने व्लॉग शुरू किया है, लेकिन वो जो गम है ना अंदर दिल के, वो नहीं ख़त्म हो रहा। तो वक्त के साथ साथ कम हो जाएगा लेकिन ख़त्म नहीं होगा। अल्लाह पाक मेरी भांजी की जो है ना जन्नतुल फिरदौस में अल्लाह मुकाम दे, मेरी बहन को सब्र दे, और उसके बच्चों को जो है ना अल्लाह पाक उनके नेक नसीब करे, और अल्लाह पाक उनको भी सब्र दे। जो है ना मैंने बड़ी मुश्किल जो है ना व्लॉग आज शुरू किया है, मेरे से बात गुफ्तगू नहीं हो रही सुबह से, बड़ी हिम्मत करके। अब 3 बजने वाले हैं, तो अभी जो है ना हम इफ्तारी का इंतज़ाम करेंगे इंशाल्लाह। तो आपने सब ने दुआओं में हमें याद रखना है, और जो है मेरी भांजी को भी दुआ में याद रखना है। हर दुआ में आपने उसके लिए दुआ करनी है। बड़ी बुरी तरह उन्होंने जो है ना उसका पोस्टमार्टम किया था, तो तकलीफ़ हो रही थी देख के, ज़हन से जा ही नहीं रहा। अब ना अफ्तारी सुकून से है, ना सहरी सुकून से है, ना नमाज में दिल लग रहा है, एक बेचैनी सी लगी हुई है। अल्लाह पाक हमें जो है ना दिली सुकून दे और हमारे गम को हल्का करे।
मेरे बच्चे इतने परेशान हैं। सुबह भी सहरी में भी उसका ही तस्करा हो रहा था, तो इफ्तारी में भी। तो हम दुआएं भी कर रहे हैं, अल्लाह पाक खैर करे। तो आपने दुआ करनी है मेरी भांजी की वालदा, जो मेरी बहन है, सिस्टर मेरी, अल्लाह पाक उसको इंसाफ दिलवाए। अगर मरीम नवाज़ तक मेरी आवाज़ पहुँचे तो प्लीज़ मरीम नवाज़ साहबा, मेरी भांजी के लिए जो है ना, मेरी बहन के लिए इंसाफ करना है आपने, क्योंकि अल्लाह पाक ने आपको हुकूमत दी है पंजाब की, तो उसके कातिलों को आपने ज़रूर पकड़ना है। क्योंकि मेरी बहन जो है ना अब इस वक्त बहुत परेशान है। उसके कंधों पे 3 बच्चों का और बोझ पड़ गया। पहले उसके अपने 6 बच्चे थे, अब जो है ना 3 बच्चे और कब से वो संभाल रही है। अल्लाह पाक उसकी मदद करे। तो अभी हम बनाते हैं इफ्तारी। A few moments later. जो है ना हम बिरयानी बनाने लगे हैं गाइस। सुबह मैं सारे अवाम का रोज़ा रखान डी सा, घर वाली अवाम। तो जब जो है ना थोड़ा सा टाइम रह गया तो मेरा रोज़ा रह गया। मकसद कि मैं सैर ही नहीं की। फिर मैं सोचा, मैं तो सुबह जो उठी 3:30 बजे तो मैं पानी पी लिया सी, तो मैं क्या चल नाजी आज इससे ही रोज़ा कट। तो गाइस मैंने सैर ही नहीं की, अल्लाह पाक कबूल करे। तो ये है कि बच्चे जो है ना मेरा ख्याल नहीं करते, इतना नहीं करते कि चलो मम्मा हसी सैरी कर ली ते तुसी हुन सैरी कर लो ते असी अगों खाना बना लेने। ये जो है ना पराठे वगैरह और रोटियां। इस वास्ते मेरी बत्ती जड़ी ना बुझी। अब तो हमसे बोला भी नहीं जा रहा। वो चम्मच पकड़ाओ पीछे। गाइस इसमें मैंने प्याज डाल दिए, अब ऑयल डाल के घी डाला है। तो गोश्त पकड़ा दो, पानी वगैरह ला दो। हाँ जल गया, बड़ा कड़ा है। मैंने कटोरी इधर रखी थी, गरम गरम पकड़ ली तो मेरा हाथ जल गया। तो ये पिज़्ज़ा ने टूट लगा दी अब। तो गाइस मैंने आपको बताना था बड़ी खुशी की बात। अभी मैं बात कर रही थी, वो वाली वीडियो मेरी बच्ची ने काट दी है। तो रात को शाम को ना मगरिब के टाइम यानी अफ्तारी के बाद कॉल आई है मुझे, किसी बहन ने कॉल की है। बड़ी मुश्किल से रब्ता हुआ है उसका और मेरा। तो उसने कहा है कि मुझे बड़ी खुशी हुई है आपकी आवाज़ सुन के और आपसे बात करके। तो मेरे कानों को यकीन नहीं हो रहा कि आप वही नाज़िया हैं जिसके मैं व्लॉग देखती हूँ। तो बहुत बहुत शुक्रिया उस बहन का। तो ये सब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पाक का सदका और अल्लाह पाक के फजल है जो आप इतनी मुझे इज्जत दे रहे हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह। तो अब इसमें मैं डालूंगी चिकन। गाइस हमारी अभी स्पैरो आने वाली है, तो अभी शोर मच जाने, असर का टाइम होने वाला है। तो सबसे पहले जो है ना मैंने कहा खाना बना लूँ। मेरी बच्ची कह रही थी मम्मा मुझे लगता है जो है ना रोज़ा खुल ही जाना है, तो सीधी जल्दी खाना। तो चावल मैंने कब के भिगोए हुए हैं। औरतें आ रही हैं अफसोस के लिए, तो इस वजह से लेट हो गई मुझे। इंशाल्लाह इफ्तारी तक पक जाएगी बिरयानी। मैंने जो है ना पानी डाल दिया बुनाई करके। तो अभी इसको जोश आ जाएगा, अच्छी तरह इसकी यखनी निकल जाएगी, साथ में ये बोटियां भी गल जाएंगी। तो उसके बाद हम चावल डाल देंगे। जी गाइस मैंने कहा कि जो है ना माला बनाओ, रोज़ा खुलने वाला है, आधा घंटा रह गया सारा। तो और माल ले आई वो दिखाओगे। ये ऐसे डिब्बों में हमने डालना है, डिब्बों से निकालना है और पैक करना है। ते मरवा जड़ी ना मेथी गाइस हम अमीर हो गए। गच्छी है और भी हैं और बनाने के लिए लाए। गाइस मरवा का रोजा है आज। मेरी मरवा तो आज रोजा है ना मरवा? कितने रोजे रखे आपने? मैंने 3 रखे, 2 छोड़े हैं ना? जी 4 रखे हैं, 2 छोड़े हैं जी। 7। ताड़े दो चाहूँगा से
हैं ਕਿੰਨੇ ਨਹੀਂ ਪੁਰਾਣੇ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਚਲਾਉਂਦੇ ਸੀ ਲੋਕੀ ਉਹ ਦੀਵਾ ਚਲਾਉਂਦੇ ਸੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਦੀਵਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਐ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਦੀਵਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਪਰ ਐ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਖਿਡੌਣਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਮਿਲਦਾ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਉਂਝ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਵੱਡਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ गाइस ये कितनी प्यारी लालटेन है नहीं सही नहीं नजर आ रही ਇਹਦੇ 'ਚ ਕੋਲ ਕਰਕੇ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰੀ ਲਾਈਟ ਵੱਜ ਜਾਂਦੀ ਉਹਨੂੰ ਤੁਰੰਤ ਸਹੀ ਕਰਾਂ ਬੰਦ ਕਰ ਦੇ ਬੈਠ ਜਾ ਵਿੱਚ ਚੱਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਕੋਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਕੋਲ गाइस चावल नहीं सही जेड़ा पहले टोटा पकाया सी ना वो वाला टोटा जेड़ा पाकिस्तान आवाम करा इकट्ठा होके रहता है जिथे हादसा होवे अग लगे या पानी आना होवे सैलाब आ रहा होवे सारी आवाम जिवें इकट्ठी हो जाती उस तरह ही चावल इकट्ठे हो गए हुण मैं की करा इन्हां दा इन्ने बड़े पैसे लाए ने ते चावल ही नहीं सही बस इस तरह ही हुंदा है लेकिन साडी आवाम सही है एक जान हो जाती है जो मुश्किल वक्त आता है तो फिर घोटे ही चलाने ने जो चावल थले लग लग जाने ने अब इसको दम लगा दूं क्या करूं पानी डालूं गाइस मैंने पुदीना फड़ाया ने मैं उस तरह ही पाता है वाला कट के फड़ाओ तुसी टानियां निरियां आप ही उग जाएगा मैनू की लगे आ लो मैंने अब लगा दिया दम तो अभी हम पढ़ेंगे नमाज उतने में दस्तरखान वगैरह लग जाएगा तो फिर हम जो ना इफ्तारी करेंगे इंशाल्लाह असर और मगरिब का जो ना थोड़ा टाइम रह गया चावल पक गए हैं तो गाइस चावल जो है ना फुले ही नहीं है जी गाइस अभी तो मेरा रोज़ा है ना तो अभी जो है ना हम खाएंगे तो चेक करेंगे ये सही है कि नहीं अपने वालों तो मैंने बड़े सही बनाए हैं चावल नहीं सही निकले यानी कि वो जो होते हैं ना लंबे लंबे पकते हैं वो नहीं है ये साबुत चावल थे लेकिन ऐसे बने हैं जैसे टोटा होता है तो मैं बड़ी कोशिश करती हूँ कि चम्मच कम चलाऊँ क्योंकि ये जो है ना नीचे लग जाते हैं चावल फिर चमचे से ये हमारा पतीला पतला हो गया नीचे से जी गाइस अभी 20 मिनट है तो मैं सोच रही हूँ कि पहले दुआ कर लूँ उतनी देर में रोज़ा खुल जाएगा क्योंकि दुआ थोड़ी लंबी होती है तो इधर रहता जो हमने बना के ना मैंने कटोरियों में डाल दिया कि जो है ना बच्चे खा ले फिर झगड़ा नहीं करते साढ़े घर है बड़ा होंगे तू ज़्यादा खाता है तो मैं घट खाता है तो फिर हमने जो है ना रहता कटोरियों में डाल दिए जिसमें कल की दही पड़ी हुई थी वो डाल दी थोड़ी सी तो ये ज़्यादा ही हो गए तो अभी मैं दुआ करूँगी इंशाल्लाह आप सबके लिए जिस मेरी बहन ने ताउन किया जिस भाई ने ताउन किया जो भी मेरे साथ ताउन कर रहे हैं हमारे आप ही जान तो सबके लिए इंशाल्लाह हम दुआ करेंगे अब मुहम्मद वाला आलि मुहम्मद कमा सल्लल्लाहु अलैहि इब्राहीम वाला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद आमीन अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद वाला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम वाला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद आमीन रब्बी जअलनी मुक़ीमस सलाति व मिन ज़ुर्रिय्यति रब्बना व तक़ब्बल दुआ आमीन रब्बना गफ़िर ली वली वलिदैया वलिल मुमिनीना रब्बना यौमल हिसाब आमीन आमीन वक़िना अज़ाबल हश्र वक़िना अज़ाबल क़ब्र वक़िना अज़ाबल मीज़ान आमीन या अल्लाह या रहमान या रहीम या करीम आमीन या अल्लाह या रहमान या रहीम या करीम आमीन या आमीन या अल्लाह क़यामत वाले दिन अपने अर्श का साया नसीब फरमाना आमीन अल्लाह पाक दोज़ख की आग से बचाना आमीन क़यामत की होलनाकियों से बचाना आमीन या आमीन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सब्र चादर का साया नसीब फरमाना आमीन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पाक का सदका सब पे फजलो करम फरमाना आमीन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दर्जात बुलंद फरमाना आमीन या आमीन अहले बैत के दर्जात बुलंद फरमाना आमीन या आमीन तमाम अल्लाह औलिया सहाबा करम तबे ताबीन 1,24,000 कमोबेश नबी आमीन सबके दर्जात बुलंद फरमाना आमीन
अल्लाह पाक तू हमसे राजी हो जा। आमीन अल्लाह कब्र के अजाब से बचाना, आमीन कब्र की सख्ती, कब्र की तंगी से बचाना। आमीन अल्लाह पाक मुनकर नकीर के सवाल जवाब में मदद अता फरमाना। आमीन अल्लाह पाक हशर के दिन नशर न करना। आमीन या अल्लाह इज्जत की मौत देना। आमीन अल्लाह पर्दे की मौत देना। आमीन अल्लाह पाक आसान मौत देना। आमीन या अल्लाह आमीन। तमाम अल्लाह और या जितने भी दुनिया से चले गए या अल्लाह पाक सबका कुर्ब मोहब्बत नसीब फरमाना। आमीन या अल्लाह आमीन उनकी शफात नसीब फरमाना। आमीन या अल्लाह आमीन हमें सुथरा बना देना। आमीन या अल्लाह ऐसा बना दे कि तुझे पसंद आ जाए। आमीन या अल्लाह आमीन जिस मेरी बहन ने भाई ने ताउन किया है मेरे चैनल के साथ, अल्लाह पाक उनको सबकी रिज़्क़ में बरकत अता फरमाना। आमीन हर मुसीबत परेशानी से महफूज फरमाना। आमीन अल्लाह पाक उनकी सब मुश्किलें आसान फरमाना। आमीन अल्लाह पाक तमाम बीमारों को शिफा देना। आमीन अल्लाह पाक जो घरों में हैं, अस्पतालों में वेंटिलेटर पे हैं, ये अल्लाह पाक सब पे अपना फजल करम फरमाना। आमीन या अल्लाह तू हमसे राजी हो जा। आमीन या अल्लाह तू हमसे राजी हो जा। आमीन या अल्लाह आमीन बाजी जान के मदरसे को दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की अता फरमाना। आमीन या अल्लाह आमीन उनका साया हमारे सरों पे सलामत रखना। आमीन या अल्लाह आमीन नेकों की सोबत अता फरमाना। आमीन या अल्लाह मेरे बच्चों को नेक बनाना। आमीन या अल्लाह आमीन इनको बख्श देना। आमीन या अल्लाह आमीन इनकी आने वाली नस्लों को बख्श देना। आमीन या अल्लाह आमीन मेरे वालिदैन को बख्श देना। आमीन या अल्लाह आमीन हमारे बाजी जान के वालिद साहब को जन्नतुल फिरदौस में अला मुकाम अता फरमाना। आमीन या अल्लाह आमीन कारी फिदास साहब उनके वालिद वालिदा भाई साहब के दर्जात बुलंद फरमाना। आमीन या अल्लाह आमीन जितने भी प्यारे दुनिया से चले गए मुसलमान बहन भाई उनकी सबकी जो है ना मग़फ़िरत फरमाना। आमीन या अल्लाह आमीन जो गलती कोताही हो जाए दुआ में तो अल्लाह पाक माफ़ फरमाना। आमीन या अल्लाह आमीन मेरे बच्चों के नेक नसीब करना। आमीन अल्लाह पाक जो भी मेरी बहनें जो भी मेरे भाई दुआ के लिए कह रहे हैं या अल्लाह पाक सबकी मुश्किलें साल फरमाना। आमीन परेशानियाँ दूर फरमाना। आमीन तंगियाँ तकलीफ़ें मुसीबतें दूर करना। आमीन अल्लाह पाक सब बीमारों को शिफा देना। आमीन अल्लाह पाक जो कैंसर के मरीज़ है अल्लाह पाक उनको कैंसर से निजात, कैंसर के मूजी मर्ज से बीमारी से निजात देना। आमीन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पाक का सदका सब पे अपना फजल व करम फरमाना। आमीन अल्लाह पाक तू हमसे राजी हो जा। आमीन अल्लाह पाक जो सफ़र कर रहे हैं खैर आपके से मंजिलों पे पहुँचा देना। आमीन या अल्लाह आमीन जो जहाज़ों में है या अल्लाह पाक जो ट्रेनों में है गाड़ियों में है जिधर में मेरे बहन भाई हैं अंदरूनी मुल्क बैरूनी मुल्क या अल्लाह आमीन हॉस्पिटल में डॉक्टर हैं फौजी भाई हैं रेडियो वाले दुकानों वाले सब मेरे भाइयों पे या अल्लाह आमीन फजल करम फरमाना। आमीन सबके रिज़्क़ में वसअत अता फरमाना। आमीन अल्लाह पाक हमारे मोहल्ले की खैर फरमाना। अल्लाह पाक जितने भी हमारे मोहल्ले में हम साए अल्लाह पाक सबकी बच्चों के नेक नसीब फरमाना। सबके वालिदैन का साया उनके जो है ना सरों पे सलामत रखना। या अल्लाह आमीन जो बेघर है उनको अपना घर देना। या अल्लाह आमीन जो बेरोज़गार है उनको अच्छा रोज़गार अता फरमाना। अच्छे लोगों में अता फरमाना। या अल्लाह तू हमसे राज़ी हो जा। या अल्लाह तू हमसे राज़ी हो जा। अल्लाह पाक मेरी भांजी अतिया या अल्लाह आमीन मेरी भांजी अतिया को बख्श देना। या अल्लाह उसकी अगली मंजिलें आसान करना। अल्लाह पाक उसके बच्चों को सब्र देना। या अल्लाह मेरी बहन को सब्र देना। खुदा हम सब की मुसीबतें परेशानियाँ दूर करना। अल्लाह पाक मेरी भांजी अतिया को बेहिसाब माफ़ कर देना। अल्लाह पाक उसकी तमाम गलतियाँ कुताहियाँ माफ़ कर देना। प्यारे नबी का सदका माफ़ कर देना। अल्लाह पाक मेरी बच्चियों पे भी नेक नसीब करना। अल्लाह पाक वो दरिंदा जिधर भी अल्लाह पाक उसको पुलिस के हवाले करना। अल्लाह पाक उसको इबरत का निशान बनाना। अल्लाह मेरी बहन को सब्र देना। अल्लाह पाक उसकी याद से मदद फरमाना। अल्लाह पाक उसकी याद से मदद फरमाना।
अल्लाह उसके बच्चों को नेक बनाना। अल्लाह मेरी बहन बड़ी मुश्किल में, अल्लाह उसकी मुश्किल आसान करना। अल्लाह पाक सब मुसलमान बहन भाइयों की जो है ना मुश्किलें आसान करना। अल्लाह तुम हमसे राजी हो जा। अल्लाह तुम हमसे राजी हो जा। या अल्लाह जो मांगा वो भी अता कर दे, जो नहीं मांगा वो भी अता कर दे। अल्लाह पाक ऐसा रिज़्क देना कि अल्लाह पाक तेरे और तेरे बंदों को खुश कर सकें। या अल्लाह पाक ऐसा रिज़्क ना देना जो तुझसे और तेरे बंदों से दूर हो जाए। या अल्लाह पाक अच्छे अच्छे अमल करने की तौफीक अता फरमाना। या अल्लाह पाक रिज़्क़ हलाल देना। सब नूतिया वालों सबर दे। अल्लाह मेरी भैन नूं सबर दे। अल्लाह मेरे बच्चों भी नेक नसीब करी। अल्लाह पाक रहम फरमा। अल्लाह रहम फरमा। अल्लाह रहम फरमा। अल्लाह पाक सब मुसलमानों के फजलो करम फरमा। अल्लाह तू मेरे पे राज़ी हो जा। अल्लाह साढ़े रिज़्क़ फरमानी दे। अल्लाह पाक जेड़े जेड़े जिथे जिथे मेरे भैन भरा मेरे वास्ते दुआ कर दे, मेरी भांजी वास्ते दुआ की। अल्लाह पाक सब दुआवां उन्होंने वास्ते भी अल्लाह पाक उन्होंने दुआ मेरिया दुआवां कबूल मंजूर फरमा। सब रोटियां नजर ही नहीं आन रही। सब जो है ना प्लेटें मैं भर रही हूँ चावलों से। बिलाल भी आ गए। सकलैन को उधर ही फैक्ट्री में ही दे देते रोटियां पतलियां पतलियां ते छोरा पतला खा के लेंदा बेचारा। फिर आके बाबा जार होंदा रहिंदा, कहंदा मम्मा खाना नहीं सही मिलता। पानी भर के रख लिया तो मां जुगा नहीं सी पाना। मां की कदर नहीं ना कर दे तुसीं। खा लै। एडी भैड़ी बोतल रखी, वड्डी गैलन रखनी सी, उहदे विच दही डिग्गी। हेलो दुआए खैर बाद चु कर रही एक घुट पानी का। हर चीज़ एक अरू जो खड़ा अरू पानी खड़ा। अच्छा गाइस इसमें मैंने जो है खीरे कटवा के डाले ताकि मज़े सा जो ना मज़ेदार जो रहता बन जाए। तो अभी हम खा के ट्राई करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मज़े का सब मेरी बहनों का भाइयों का अड़ोस अड़ोस पड़ोस आस पड़ोस सब मेरे बहन भाई जो रहते हैं, जो मेरे चैनल देखते हैं सपोर्ट करते हैं, उन सब मेरे बहन भाइयों का शुक्रिया। इतने अच्छे अच्छे कमेंट करते हैं। तो इंशाल्लाह फिर मिलेंगे गाइस। दरअसल परेशानी बहुत ज़्यादा है हमारे दिल में, तो इस वजह से जो है मेरे से बोला नहीं जा रहा। तो इंशाल्लाह आप दुआ करते रहें। इंशाल्लाह फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के अल्लाह हाफिज़।